2026-27 में कौन से परिंदे डिमांड में रहकर करेंगे मार्केट पर राज और देंगे ज़बरदस्त मुनाफा। डिमांड इन सेंस दोस्तों कि इनकी मार्केट में बहुत ज़्यादा वैल्यू है, लोग इनको ख़रीदना चाहते हैं, रखना चाहते हैं, इसीलिए अवेलेबल भी नहीं है और मार्केट में थोड़े शॉर्ट भी हैं। ये परिंदे खूबसूरत भी बहुत ज़्यादा हैं और इनके रेट मार्केट में स्टेबल रहने के चांस भी बहुत ज़्यादा हैं। अच्छा मुनाफा आप कमा सकते हैं अगर 2025-26 में आप ये बर्ड्स लगाते हैं। यानी मैं आपको बताऊंगा कि लव बर्ड्स में से किन लव बर्ड्स की डिमांड है, जावा में से किन जावा स्पैरो की डिमांड है। अगर आप फिंचेस के शौकीन है तो फिंचेस आपको कौन सी वाली लगानी चाहिए, बजीज कौन से लगाने चाहिए, होगोरोमो अगर आप लगाना चाहते हैं बजीज में तो कौन से लगाने चाहिए। सबसे पहले दोस्तों जावा की बात करते हैं। देखिए जावा में आपको लगानी चाहिए फोन जावा और अल्बाइनो रेड आई जावा। ठीक है दोस्तों, इसके रेट थोड़े से ज़्यादा भी हैं और बहुत ज़्यादा भी नहीं है, इस टाइम थोड़े डाउन हो चुके हैं, तो ये लगाने का टाइम है। अगर आप ये लगाते हैं तो आगे जाके इसके रेट बढ़ भी सकते हैं और आपको फ़ायदा हो सकता है। इससे हल्की वाली जावा मैंने आपको नहीं बताई, इससे ऊपर वाली जावा भी आपको मैंने नहीं बताई। और आपको मैं आगे जाके जो भी परिंदे बताऊँगा वो बताऊँगा जो ज़्यादा सस्ते नहीं है, जिनके बच्चे आप बेचेंगे तो आपको फ़ायदा होगा। क्योंकि कोई फ़ायदा नहीं है अगर आपका सिर्फ दाने पानी का ख़र्चा निकल रहा है तो कोई फ़ायदा नहीं है, कुछ बचना भी चाहिए। ये उसी सूरत में होगा जब बच्चा थोड़ा महंगा बिकेगा। दोस्तों अब बात करते हैं कॉकटेल्स की। दोस्तों कॉकटेल्स में आप इनो कॉकटेल लगा सकते हैं रेड आई में, इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड रहती है और लोग इसको रखना चाहते हैं और इसके प्राइस इस टाइम चल रहे हैं 8,000 रुपये जोड़ा। इसके साथ साथ दोस्तों आप वी पाइड कॉकटेल भी लगा सकते हैं, इसके रेट भी तकरीबन इतने ही चल रहे हैं। अब बात करते हैं दोस्तों फिंचेस की। अगर आप फिंचेस लगाना चाहते हैं तो जो थोड़ी सस्ती फिंचेस हैं उसमें मैं आपको बोलूँगा आप स्नो वाइट फिंच लगाएं, पेंगुइन फिंच लगाएं। इनकी बहुत ज़्यादा डिमांड रहती है क्योंकि थोड़ी सस्ती भी हैं, 1,000-1,200 रुपये का जोड़ा इनका आपको मिल जाता है। और अगर कोई आपसे ख़रीदता है तो बहुत सारी एक साथ ख़रीद लेता है क्योंकि ज़ाहिर है वो कॉलोनी में लगाता है, सिंगल बाय सिंगल ये नहीं लगाई जाती आमतौर पर। और अगर दोस्तों थोड़ी महंगी फिंचेस की बात करें तो मैं आपको बोलूँगा आप ऑल फिंच लगाएं। ऑल फिंच की बहुत ज़्यादा डिमांड आती है, हर कोई हमसे रेट पूछ रहा होता है ऑल फिंच के, और ये बहुत ज़्यादा कम है, मार्केट में बहुत कम आती हैं और बहुत कम लोगों के पास लगी हुई है और काफ़ी अरसे से इसके रेट बहुत ज़्यादा स्टेबल हैं। और इसके रेट दोस्तों चल रहे हैं 8,000 से 10,000 के दरमियान जोड़े के। अगर आप गोल्डियन फिंचेस में दोस्तों पूछेंगे तो मैं आपको बोलूँगा आप येलो गोल्डियन लगाएं। येलो गोल्डियन की भी बहुत ज़्यादा डिमांड है। नॉर्मल जो ग्रीन बैक होती है वो तो आमतौर पर मिल जाती है, लेकिन येलो गोल्डियन भी बहुत ज़्यादा शॉर्ट है और बहुत ज़्यादा लोग पसंद करते हैं। आमतौर पर चांस यही रहता है कि अगर ग्रीन बैक के रेट नीचे आते हैं तो येलो गोल्डियन के ऊपर ही रहेंगे। तकरीबन दोस्तों 6,500 8,500 रुपये तक के रेट हैं इसके। अब बात करते हैं दोस्तों लव बर्ड्स की कि लव बर्ड्स में से किन लव बर्ड्स की ज़्यादा डिमांड है, ज़्यादा पसंद किए जा रहे हैं और लोग इसको ख़रीदना चाहते हैं और इसके रेट गिरने के चांस कम हैं और आपको फ़ायदा हो सकता है। अगर लव बर्ड्स में दोस्तों सबसे पहले नॉन रिंग रोजी कोली लव बर्ड्स की बात करें तो इसमें डिमांड है वॉयलेट कलर लव बर्ड की, चाहे ये ऑफलाइन में हो चाहे ये नॉन ऑफलाइन हो। ठीक है दोस्तों, अगर बात करें हम दूसरे लव बर्ड की तो वो है लुटिनो रेड हुड ऑरेंज हुड ऑफलाइन। ठीक है, इसको आप लगा सकते हैं, इसकी भी डिमांड अच्छी है और इसके रेट भी 3,000 रुपये जोड़े तक पहुंच चुके हैं। बहुत ज़्यादा मुनाफा तो नहीं है लेकिन आगे जाके चांस है कि थोड़े रेट बेहतर हो जाएं। तो अगर आपको लव बर्ड्स में से ही लगाने हैं तो आप ये लगा सकते हैं। अगर बात करें दोस्तों रिंग लव बर्ड्स की जो कि सबसे ज़्यादा लोग रखते हैं, ठीक है, पाकिस्तान में ख़ास तौर पर, जबकि बाहर जो है वो रोज़ी कोली ज़्यादा पसंद किया जाता है नॉन रिंग। तो चलिए रिंग बर्ड्स की अगर बात करें तो इसमें आप सबको पता है सबसे पहले आते हैं क्रीमिनो डेकिनो जो सबसे ज़्यादा लोग लगाना चाहते हैं, सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं। इसके बाद दोस्तों पार्बलो फिशरी वायलेट कलर में अगर आप लगाते हैं तो इसकी भी बहुत अच्छी डिमांड है, चाहे ऑफलाइन में लगाएं चाहे नॉन ऑफलाइन में लगाएं, दोनों की डिमांड है। साथ साथ आप लगा सकते हैं दोस्तों वायलेट फिशरी, इसकी भी बहुत अच्छी डिमांड है। और जिन किसी के पास भी ये बर्ड्स होते हैं चाहे रेट डाउन हो या थोड़े ऊपर हो तो ये सेल ज़रूर होते हैं और बहुत आसानी के साथ होते हैं। दोस्तों लव बर्ड में लुटिनो पसनाटा रेड आइस की भी बहुत ज़्यादा डिमांड है, अगर वो फिशरी में हो तो और ज़्यादा डिमांड होगी। दोस्तों ये भी आप लगा सकते हैं क्योंकि ये अगर आप क्वांटिटी में लगाते हैं तो आपको फ़ायदा होने का चांस है। इसके जोड़े का रेट दोस्तों 2,500 से 3,500 रुपये के दरमियान चल रहा है। दोस्तों बजीज़ के जो लवर्स हैं उनकी बात करते हैं। जो बजीज़ लगाना चाहते हैं उनके लिए कौन से बजीज़ लगाना बेहतर है, किन बजीज़ की डिमांड होगी 2026-27 में, आइए बात करते हैं। दोस्तों अगर सिंपल बजीज़ की बात करें तो इसमें आप लगा सकते हैं लेमन टीसीबी बजीज़ अंडर साइज़ में। ठीक है दोस्तों, इसमें कोई फ्लावर की बात नहीं हो रही, नॉर्मल की बात हो रही है, लेकिन साइज़ अच्छा होना चाहिए ये शर्त है। अगर पिद्दा सा साइज़ है तो दोस्तों वो बिल्कुल बेकार चीज़ है, वो आपने हरगिज़ नहीं लगानी। अब बात करते हैं दोस्तों सिंपल बजीज़ में आप कौन से बजीज़ लगा सकते हैं। आप लगा सकते हैं दोस्तों रेम्बो बजीज़, अगर क्वालिटी अच्छी है तो। अगर आप रेम्बो बजीज़ लगाते हैं तो उसी सूरत में लगाएं कि वो प्योर क्लियर विंग हो, उसके पर क्लियर हो, वायलेट कलर में हो, उसका साइज़ अच्छा हो, जब भी आपको फ़ायदा होगा। बात करते हैं दोस्तों थोड़ा फैंसी बजीज़ की। अगर इसमें बात करें तो किन बजीज़ की डिमांड है, इसमें सबसे ज़्यादा दोस्तों डिमांड है होगोरोमो की। बहुत बेहतरीन रेट चल रहे हैं इस टाइम पर। अगर हम बात करें होगोरोमो में आपको कौन से होगोरोमो लगाने चाहिए तो बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बात है आपको बता रहा हूँ ताकि आपका आगे जाके नुकसान ना हो और आप गलत बर्ड ना लगा लें होगोरोमो में से।
देखिए, सबसे पहले तो आपने बैक फ्रिल होगोरोमो नहीं लगाना, ठीक है। सिंगल फ्लावर होगोरोमो हरगिज़ नहीं लगाना। प्योर क्रंची पेटल्स होने चाहिए दोनों साइड पे। तो आप कौन से लगा सकते हैं दोस्तों, सिंपल होगोरोमो आप लगा सकते हैं बजरी मास्किंग में। तो अगर आप लगाना चाहते हैं तो ये कम लगाएं, मैं आपको यही बोलूँगा। आप ख़ास तौर पे अगर लगाना चाहते हैं तो येलो रिसेसिव पाइड लगाएं, इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड रहती है। और आप लेमन टीसी भी लगा सकते हैं। सब कुछ आपने डबल फ्लावर्स में लगाना है और अच्छे साइज़ का बर्ड होना चाहिए, हेल्दी बर्ड होना चाहिए। इस चीज़ का आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, क्योंकि दोस्तों होगोरोमो पे मैंने भी बहुत ज़्यादा काम किया है। मुझे पता है कि होगोरोमो की ब्रीड नॉर्मल बजीज़ की तरह नहीं होती, बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है जब जाके अच्छी ब्रीड आती है, क्योंकि थोड़ा सा फैंसी आइटम है। नो डाउट ब्रीड अच्छी है, करता है, लेकिन थोड़ी मेहनत मांगता है, खुराक अच्छी मांगता है, प्रॉपर डाइट मांगता है, केयर मांगता है, साथ साथ हेल्दी बर्ड होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इसके अंदर। 2026-27 में किन बर्ड्स की डिमांड रहने वाली है एग्जॉटिक बर्ड्स के अंदर दोस्तों? ये उन लोगों के लिए है जिनके पास थोड़ा ज़्यादा पैसा है, जिनके पास खुला पैसा है। जाहिर सी बात है, जो बर्ड्स मैंने आपको अभी बताए हैं उनमें तो उनका पूरा नहीं पड़ेगा, तो उनको थोड़ा सा एक्सपेंसिव बर्ड की तरफ जाना पड़ेगा ताकि बच्चे थोड़े महंगे बिकें और उनको फ़ायदा हो। तो दोस्तों, इसमें मैं आपको यही बोलूँगा कि आप रॉ पैरेट की तरफ आ सकते हैं अगर आपका बजट ज़्यादा है। तकरीबन आपको 40,000 में बेहतरीन किस्म का पेयर रॉ पैरेट का इस टाइम मिल जाएगा। 40,000 45,000 तक में आपको बेहतरीन पेयर मिल जाएगा। और इसका बच्चा जो है वो आराम से 8,000 10,000 रुपये का छोटा बच्चा बिक जाता है। साल में दोस्तों ये 2 दफ़ा ब्रीड करते हैं, मई जून के महीने में और फिर नवंबर दिसंबर के महीने में भी ब्रीड कर देते हैं। और हर ब्रीड में जो है वो 2-2 3-3 क्लच तक लोग ले लेते हैं, क्योंकि बच्चे उठा लेते हैं फीड पर और वो दोबारा से अंडे देते हैं। तो 2-3 महीने के दरमियान तकरीबन जो है वो 3-3 दफ़ा अंडे ले लिए जाते हैं इनसे। इस तरीके से काफ़ी अच्छा मुनाफा हो सकता है। कुछ दोस्त बोलेंगे मैंने रिंग नेक का क्यों नहीं बताया। देखें दोस्तों, रिंग नेक में आप सबको पता है, अगर आप ग्रीन रिंग नेक लगाते हैं तो उसका बच्चा 3500-3000 का बिक रहा है। तकरीबन तैयार होने में ही 3-4 साल ले लेता है ब्रीडर बनने में। उसके बाद जो है जब ये ब्रीड करेगा तो बच्चा बहुत कम पैसों का बिक रहा है, तो इसमें इतना ज़्यादा फ़ायदा है नहीं। मेहनत बहुत ज़्यादा है, पूरे साल आपने पेयर की केयर करनी है, जब जाके आपको वो कुछ फ़ायदा देगा। तो रॉ पैरेट की तरफ आना ज़्यादा अक्लमंदी का काम होगा। दाना उसने भी उतना ही खाना है और रिंग नेक ने भी उतना ही खाना है। जो दोस्त रॉ पैरेट की जगह रिंग नेक लगाना चाहते हैं तो उनको मैं बोलूँगा वो येलो रिंग नेक का ब्रीडर पेयर डाल सकते हैं। तकरीबन 65,000 70,000 रुपये तक का ब्रीडर पेयर चल रहा है। और जो दोस्त इससे भी ऊपर के बर्ड्स में काम करना चाहते हैं, तो जो मुझे नज़र आ रहा है जो कि सदाबहार परिंदा है, वो दोस्तों है ग्रे पैरेट। अगर आप ग्रे पैरेट लगाते हैं तो आपको फ़ायदा हो सकता है। दोस्तों, ये चीज़ उन्हीं के लिए जिनके पास ज़्यादा पैसा है। जाहिर सी बात है, हर बंदे का बजट अलग होता है, वो अपने हिसाब से ही बर्ड डाले जिसका जितना बजट है। अगर दोस्तों बात करें ग्रे पैरेट का बड़ा जोड़ा कितने का चल रहा है, तो मैं आपको यही बोलूँगा कि जो मुझे रेट देखने को मिले हैं 2,80,000 3 लाख इस तरीके के रेट हैं ग्रे पैरेट के ब्रीडर जोड़े के। क्योंकि दोस्तों आप सबको पता है इसका बच्चा बहुत ज़्यादा महंगा बिकता है। तकरीबन 6-7 महीने का बच्चा इसका 1,10,000 तक का बिकता है। और अगर हम थोड़ा छोटा बच्चा लेते हैं, जैसे 4 महीने का लेते हैं, तो वो 90,000 में मिल जाएगा। अगर 2-3 महीने का बच्चा है तो वो 80,000 में भी मिल जाता है। अगर पिन फेदर्स का बच्चा है तो वो 40,000 50,000 रुपये तक का मिलता है। तो दोस्तों, मैंने आपको ज़्यादा से ज़्यादा बर्ड्स के रेट भी बताने की कोशिश करी और साथ साथ बताया 2026-27 में कौन से बर्ड्स डिमांड में रहेंगे, जिनके डिमांड में रहने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं और ये बहुत अच्छा मुनाफा आपको दे सकते हैं। तो दोस्तों, अब वीडियो को एंड करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई है, तो वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। अब मुलाकात होती है आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अपना और अपने बर्ड्स का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।